दोस्तों, आप यह जड़ी बूटी देख रहे हैं, इसी का नाम है गिलोय। दोस्तों, गिलोय एक प्रकार का बेल है जो कि जंगलों, झाड़ियों, दीवारों, नीम के पेड़ों या डालियों पर देखने को हमेशा मिलते रहता है। प्राचीन काल से ही इस गिलोय को एक औषधीय श्रेणी में गिना जाता है तथा इसे कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि गिलोय, गुड़ची, गुरुच, अमृता आदि अनेक नाम और भी हैं इसके। दोस्तों, इसमें अनेक प्रकार के पोषक तत्व जैसे कॉपर, फास्फोरस, जिंक, कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। दोस्तों, यह बंद नाक, सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, कफ, गले में खराश, एसिडिटी, पेट फूलने की समस्या को दूर करने में काफ़ी अहम भूमिका निभाता है। तो चलिए अब जानते हैं किस बीमारी में किस तरह से इसका यूज यानी इस्तेमाल करना है। लेकिन आप वीडियो को ध्यानपूर्वक लास्ट तक ज़रूर देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं डेली हेल्थ से जुड़ी जानकारियां लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, अगर आपको सर्दी, जुकाम, खांसी या बार बार बुखार आने की समस्या है या गले में खराश की समस्या है या कफ से परेशान हैं या आपको इम्यूनिटी पावर की कमी महसूस हो रही है या बार बार नाक बंद हो जा रही है, तो आप इस गिलोय के छोटे छोटे टुकड़े में काट लें और इसका चाय बनाकर या इसका काढ़ा बनाकर डेली सुबह शाम सेवन करें। इससे सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, नाक बंद, इम्यूनिटी पावर की कमी तथा कफ बिल्कुल रूप से दूर हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपका पेट बार बार फूलने लगता है या पेट में गैस बनता है, कब्ज की शिकायत रहती है, डेंगू होने का खतरा है, तो आप क्या करें कि इस गिलोय के पत्तियों का रस निकाल कर डेली सेवन करें। इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। इसके साथ ही अगर आप डायबिटीज़ के मरीज हैं तो आप इस गिलोय में थोड़ी सी कच्ची हल्दी पीसकर 1 चम्मच या 2 चम्मच डेली सेवन करें। इससे डायबिटीज़ बिल्कुल रूप से कंट्रोल रहता है। इसके साथ ही जो लोग मोटापा से परेशान हैं तो गिलोय के रस को निकाल कर 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से मोटापा धीरे धीरे बिल्कुल रूप से दूर हो जाता है। तो दोस्तों, ये थे गिलोय के कुछ महत्वपूर्ण फायदे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।